वीवो मोबाइल फ़ोन में आवाज़ सही से नहीं आ रही, यानी कि वॉल्यूम की प्रॉब्लम है या साउंड की प्रॉब्लम है या साउंड की सेटिंग करनी है, तो आप किस प्रकार से अपने वीवो स्मार्टफोन में आवाज़ नहीं आ रही तो उसे ठीक कर सकते हैं। चलिए जानते हैं दोस्तों इस वीडियो में। हो सकता है दोस्तों आप अपने वीवो स्मार्टफोन में कोई भी सॉन्ग चलाते हैं, वीडियो चलाते हैं, तो उसकी आवाज़ बहुत कम आती है या फिर एक साइड आती है, एक साइड नहीं आती है, तो आप उसे कैसे ठीक करोगे। तो देखिए दोस्तों, इसके लिए आपको अपने वीवो स्मार्टफोन में आना है। यहाँ पर आपको दो सेटिंग करनी है। सेटिंग में आ जाना है अपने वीवो स्मार्टफोन की। ठीक है दोस्तों, सेटिंग में आना है। सेटिंग में आने के बाद दोस्तों देखिए, अब मैं पहले आपको वॉल्यूम बढ़ा के दिखाता हूँ। देखिए यहाँ पर आपकी इतनी वॉल्यूम हो रही है। अब मान के चलो ये वॉल्यूम आपको कम लग रही है, आपको इसे बढ़ाना है। तो सेटिंग में आने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर थोड़ा नीचे स्क्रॉल करना है। यहाँ पर आपको एक बटन दिखाई देगा साउंड वाइब्रेशन, आपको इस पर क्लिक करना है। ठीक है दोस्तों, जैसे इस पर क्लिक करोगे तो आपके सामने कुछ इस प्रकार से इंटरफेस आएगा। अब दोस्तों देखिए, आपको यहाँ पर एक बटन दिखाई देगा ऑडियो बूस्टर, आपको इसे ऑन कर देना है। ठीक है दोस्तों, जैसे आप इसे ऑन करोगे और अब अपनी आवाज़ को बढ़ाओगे तो देखिए आपकी आवाज़ 200% चली गई है, पहले से 2 गुना हो गई है। जितनी पहले आवाज़ आ रही थी उससे 2 गुना हो गई है। ठीक है दोस्तों, अगर आपकी यहाँ से प्रॉब्लम ठीक हो जाती है तो अच्छी बात है, नहीं होती है तो आपको क्या करना है, बैक करना है, दोबारा से सेटिंग में आना है। और सेटिंग में आने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे सर्च बटन दिखाई देगा, आपको इस पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको सर्च करना है मोनो। ठीक है दोस्तों, मोनो लिख के सर्च करिए। जैसे मोनो लिखोगे तो आपके सामने मोनो ऑडियो का बटन आएगा, आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद देखिए दोस्तों, आपको यहाँ पे मोनो ऑडियो को ऑन कर देना है। अब दोस्तों आपको ये चेक करना है कि आपके मोबाइल फ़ोन में आवाज़ कौन सी साइड अच्छी आ रही है। ठीक है दोस्तों, यहाँ पर देखिए दोस्तों ऑडियो बैलेंस का बटन है और ये दोस्तों जो डॉट है, इस डॉट को पकड़ के आप लेफ्ट या राइट कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, आपको अपने मोबाइल फ़ोन में आवाज़ को चेक करना है इस साइड करके, राइट साइड करके। अगर यहाँ पे आवाज़ अच्छी आ रही है तो आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना है, अगर लेफ्ट साइड में आवाज़ अच्छी आ रही है तो लेफ्ट साइड में सिलेक्ट करना है। ठीक है दोस्तों, अगर आपके बीच में सही आ रही है तो यहाँ पर आपको इसे सिलेक्ट कर लेना है। ठीक है दोस्तों, अगर ये सेटिंग कर लेते हैं तो आपके वीवो स्मार्टफोन में अगर साउंड की प्रॉब्लम है या साउंड की सेटिंग करनी है आपको या फिर वॉल्यूम की प्रॉब्लम है, वो सारी की सारी प्रॉब्लम आपकी दूर हो जाएगी और आपके वीवो स्मार्टफोन में अच्छी आवाज़ आने लग जाएगी, यानी कि आवाज़ बढ़ जाएगी। ठीक है दोस्तों, अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए।